हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप ऐसे प्रोफाइल को हैक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा व्हेयर इज माय ट्रेन पे। यहाँ पर देखिए अलग अलग ट्रेन हैं। तो मैं यहाँ पर हाईजैक करने की बात नहीं बता रहा। जो MIO का जो न्यू अपडेट है उसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं अबाउट फ़ोन पे। यहाँ पर MIU अपडेट, यहाँ पर ये स्टेबल अपडेट है। तो मैं आपको फिर से दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, अगर आप यहाँ पर स्टेबल अपडेट के बारे में बताए तो यहाँ पर कुछ न्यू फीचर्स ऐड हुए, जैसे कि ये स्टिकर। यहाँ पर मैं विशॉप लगा सकता हूँ। तो आप MI या शॉमिका के फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पर ये देखिए, इतना कमज़ोर भी नहीं है। यहाँ पर हर फीचर्स है। अगर मैं आपको मोटा से जो था वही है। यहाँ पर स्टिकर्स में कुछ फीचर्स आए हैं। और इरेज पर देखिए, मैं ऐसे इस एरिया को मैं इरेज करूँगा, दिखा रहा हूँ।